गाइस बारिश के मज़े लेने चाहिए भाई, क्योंकि मेरे को तो सबसे ज़्यादा मौसम में पसंद है रेनी सीजन। ना मेरे को सर्दी अच्छी लगती है ना गर्मी अच्छी लगती है, मेरे को लगती है बारिश वाला मौसम। बारिश के मौसम में नहाने का बहुत अच्छा मज़ा आता है, और बारिश से मेरी बहुत सारी यादें भी जुड़ी हैं पुरानी, इसलिए आप समझ सकते हो। गाइस मैं थोड़ा फ़ोन को बाहर भी घुमाता थोड़ा सा, पर अफसोस बारिश और जोर की बच गई।